हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं, अगर आपको अपने फ़ोन के अंदर जो आपका डायल पैड साउंड होता है वो उसे आपको ऑन ऑफ कराना हो तो कैसे कर सकती है। इसी वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन के अंदर जो आपका डायल पैड साउंड होता है वो कैसे आप इनेबल करा सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें अभी हमारे कोई डायल पैड साउंड नहीं है, इसे कैसे इनेबल कराना और कैसे ऑफ कराएंगे इसी वीडियो में आपको बताएंगे। इसके लिए आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ से आपको ऑप्शन मिल जाता है साउंड में आ जाना है। साउंड में आने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे आ जाना है। तो यहाँ से आपको सारे साउंड आपको देखो मिल जाते हैं। डायल पैड साउंड मिल जाता है, स्क्रीन लॉकिंग साउंड मिल जाता है, चार्जिंग साउंड, इसे आप इनेबल करा सकते हैं। तो यहाँ से हम बैक आ जाते हैं और आपको चेक करा देते हैं जो हमारा डायल पैड साउंड है वो अब ऑन हो चुका है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं अपने फ़ोन के अंदर अपना डायल पैड साउंड ऑन ऑफ करा सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।